हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, अमूमन हमें सर्दी जुकाम तो हर सीज़न में लगता है, पर सर्दियों के सीज़न में इसकी शिकायत कुछ ज़्यादा ही रहती है और हम एलोपैथिक दवाइयों की तरफ जाते हैं। तो फ्रेंड्स, आज मैं आपको घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ 3 तरह के, जिससे आप सर्दी जुकाम तो आपका दूर हो गई है, साथ में आपकी इम्यूनिटी भी इम्प्रूव होगी। क्योंकि एलोपैथिक दवाइयाँ आपका सर्दी जुकाम ठीक तो कर देती हैं, लेकिन उससे आपकी इम्यूनिटी डेवलप नहीं होती है। तो ये 3 तरह के काढ़े में से आप कोई भी चूज़ कर सकते हैं, जो आपको सूट करे आप उसे चूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले हम काढ़ा बनाएंगे। इसकी जो इंग्रेडिएंट्स हैं आपके घर में इजीली अवेलेबल हो जाते हैं। तो सबसे पहले हम काढ़ा बनाने के लिए लेंगे 5 तुलसी के पत्ते, 1 दालचीनी का टुकड़ा, 5-6 दाने काली मिर्च के, 4 लौंग के कलियाँ और 1 इंच अदरक का टुकड़ा, जिसे हम कद्दूकस करेंगे बाद में, और गुड़ स्वाद अनुसार आप ले सकते हैं मीठा करने के लिए काढ़े को, जिससे बच्चे इसे आसानी से पी सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे प्लीज़ इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। सबसे पहले हम गैस पे पैन रख के उसमें 1 गिलास पानी डाल के उसको गर्म कर लेंगे। फ्रेंड्स, आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए, क्योंकि हर रेमेडी के अंत में मैं इसको लेने के तरीके और सावधानियाँ भी बताऊँगी। पानी गर्म होने के बाद हम इसमें 4 लौंग के कलियाँ डालेंगे। लौंग आप जैसे कि जानते हैं एंटीऑक्सीडेंट्स होती है और इसकी तासीर भी गर्म होती है। काली मिर्च के दाने, ये भी बहुत अच्छे एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और सर्दी जुकाम में बहुत फ़ायदा करते हैं। दालचीनी का टुकड़ा, ये ख़राब गले में बहुत ही फ़ायदेमंद होती है, आप इसको ज़रूर यूज़ किया करिए। अब हम 5 पत्ते तुलसी के लेंगे, जिसको मैं हाथ से क्रश करके डालूंगी। तुलसी जैसा कि आप जानते हैं बहुत बढ़िया एंटीबायोटिक होती है और एंटीऑक्सीडेंट भी बहुत इसमें मात्रा में पाए जाते हैं। अब हम इसमें 1 इंच अदरक का टुकड़ा कद्दूकस करके डाल देंगे, ग्रेट करके डाल देंगे। इससे अदरक का रस बहुत अच्छा आता है। अदरक भी बहुत बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट होता है, सर्दी जुकाम में बहुत फ़ायदा करता है। अब हम इसको अच्छे से खौलने देंगे, उबाल आने देंगे। अब हम इसमें 1 गुड़ का टुकड़ा डाल देंगे, जिससे कि काढ़े का टेस्ट थोड़ा सा मीठा हो जाए, जिससे बच्चे आसानी से इसको पी लेते हैं। अब हमारा काढ़ा बॉईल होने लगा है। अब मैं इसको 5 मिनट तक आंच धीमी करके ढक के पकाऊंगी, जिससे कि इसका रस अच्छा आ जाए। ढक के पकाने से एक तो ईंधन की बचत होती है, दूसरा कि इसका अर्क सब अच्छे से निकल जाता है। ये देखिए 5 मिनट हो गए हैं। अब हम इसको 8 से 10 मिनट ऐसे ही खुला हल्की आंच में पकने देंगे, जिससे कि इसका पानी कम हो जाए। 10 मिनट हो चुके हैं, काढ़ा कम हो चुका है और इसका कलर भी बहुत अच्छा आ रहा है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम इस काढ़े को छान लेंगे। जो छानने के बाद जो छलनी में आपको एक्सट्रैक्ट बचा हुआ दिख रहा है, इसको आप चाय में डाल के दोबारा रीयूज़ कर सकते हैं। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारा काढ़ा तैयार हो गया। इस पूरे काढ़े बनाने में मुझे 15 मिनट लगे हैं। ये आधा गिलास रह गया, देखा आपने कि मैंने 1 गिलास पानी डाला था, आधा गिलास रह गया है। आप इसको रात को सोते समय पीजिए। अगर आपको सूट कर जाए तो आप 2 टाइम भी पी सकते हैं, क्योंकि कभी कभी कई लोगों को गर्म चीज़ें सूट नहीं करती हैं। तो आपको ये जैसे भी सूट करता है आप उस तरीके से इसको यूज़ करें। तो फ्रेंड्स, अब मैं आपको दूसरा घरेलू उपाय बता रही हूँ। कभी कभी हमें रात में ऐसी खांसी उठती है या दिन में ऐसी खांसी उठती है कि हमारी सांस बंद हो जाती है, हमें समझ में नहीं आता है कि क्या करें। तो ये अब मैं आपको क्विक रेमेडी बताने जा रही हूँ, जो तुरंत ही तैयार हो जाएगी। आप फटाफट इसको तैयार करके मरीज़ को दे सकते हैं। इसके लिए हम 1 चम्मच हनी लेंगे, शहद एक बोल में डाल देंगे। अब हम इसमें 1 चुटकी या 1/4 चम्मच काली मिर्च पाउडर डाल देंगे। काली मिर्च जैसे कि आप जानते हैं सर्दी जुकाम खांसी में बहुत फ़ायदा करती है, ये बहुत बढ़िया एंटीऑक्सीडेंट्स भी होती है। और अदरक का टुकड़ा, ये हर घर में अवेलेबल होता है, इसको हम कद्दूकस कर लेंगे, इसको ग्रेट कर लेंगे। अदरक में बहुत ज़्यादा एंटीऑक्सीडेंट्स पाए जाते हैं, ये इम्यूनिटी को भी डेवलप करता है और ये खांसी सर्दी जुकाम में बहुत ही फ़ायदा करता है। ग्रेट करने के बाद इसको हाथ में लेके हम 5 से 10 ड्रॉप अदरक की या फिर आधा चम्मच भी आप ले सकते हैं, इसको हम शहद में डाल के तीनों चीज़ों को मिक्स कर लेंगे। अब इस मिश्रण को आप मरीज़ को चटाइए तो उसको तुरंत फ़ायदा होगा। छोटे बच्चों को भी अगर बहुत ज़्यादा खांसी होती है, आप थोड़ा थोड़ा करके चटाइए, क्योंकि ज़्यादा गर्म उनको नुकसान भी कर सकता है। बड़ों को आप थोड़ा थोड़ा करके ज़्यादा भी चटा सकते हैं। तो बढ़ते हैं अपने तीसरे उपाय की तरफ। तीसरा उपाय है हमारा हल्दी वाला दूध। इसके लिए हम 1 गिलास दूध लेंगे और 1 कच्ची हल्दी लेंगे।
कच्ची हल्दी के बहुत ही फ़ायदे होते हैं, ये सूखी हल्दी से ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है खांसी सर्दी जुकाम में, तो मैंने इसलिए कच्ची हल्दी ली हुई है। कच्ची हल्दी का हम थोड़ा सा पार्ट हम इसका इतना पार्ट हम छील लेंगे। छील के हम इसको कट करके धो लेंगे। ये देखिए मैंने कच्ची हल्दी का इतना पार्ट कट करके धो। अब हम पैन में दूध डाल के गैस को ऑन कर लेंगे। इसके बाद हम हल्दी के टुकड़े को कद्दूकस कर लेंगे। कद्दूकस करने से हल्दी का रस बहुत अच्छा आ जाता है। आप हल्दी को ऐसे ही ट्राई करिए। हल्दी के गुणों के बारे में आपको और ज़्यादा जानकारी चाहिए तो मेरे चैनल पर इसका वीडियो अपलोडेड है। अब हम हल्दी और दूध को बॉईल होने देंगे। ये देखिए दूध बॉईल हो चुका है, हल्दी भी इसमें बॉईल हो चुकी है, तो इसका रस अच्छा आ गया होगा। अब हम गैस को हल्का कर देंगे और इसमें 1 चम्मच चीनी डाल देंगे या स्वादानुसार, आपको जितने भी पसंद है, या आपको नहीं पसंद है तो आप नहीं भी डाल सकते हैं। तो लीजिए हमारा गोल्डन मिल्क यानी हल्दी का दूध तैयार हो चुका है। अब हम इसको छान लेंगे। ये हमारा 1 गिलास हल्दी का दूध है, इसे आप रात में सोते समय पीजिए तो ये आपको बहुत फ़ायदा करेगा। शुरू में आप आधा गिलास ही लीजिए, क्योंकि कभी कभी ऐसा होता है कि गर्म चीज़ें किसी लोगों को सूट नहीं करती हैं। ये मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बता रही हूँ। तो आप पहले शुरू में थोड़ा ट्राई करिए और अगर आपको सूट कर जाए तो आप 1 गिलास ले सकते हैं। फ्रेंड्स, इसके अलावा मुलेठी का काढ़ा भी सर्दी जुकाम में बहुत फ़ायदा करता है, जिसका वीडियो मेरे चैनल पर अपलोडेड है। आपको ये वीडियो कैसा लगा अपने कमेंट्स मुझे पोस्ट करके ज़रूर बताइए, और अगर आपको ये पसंद आया तो इसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। जल्दी ही नई जानकारी नई वीडियो के साथ आपसे फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय एंड थैंक यू।